मैं हूँ थार और मेरे सामने ये बिल्डोजर भी है बेकार। अरे अपनी औकात देकर बात कर। ठीक है मैं बिल्डोजर हूँ बिल्डोजर। हाँ तो चल आज देखते हैं किसमें कितना है दम। हाँ चल आज देख ही लेते हैं। मेरी कंपनी है इंडिया की, इसीलिए इंडिया वाले दबा के लाइक और सब्सक्राइब करो। और तेरी कहाँ की है? मेरी कंपनी तो अमेरिका की है। अच्छा मेरा इंजन 2184 सीसी का होता है जो 130 bhp की पावर देता है। और तेरा? मेरा इंजन तो 160 HP का पावर देता है। अच्छा मेरा वेट है 1.5 टन और मेरा वेट इतना है कि तुम सोच भी नहीं सकते। हाँ तो बता ना कितना है? मेरा वेट है पूरे 20 टन। अच्छा चल मेरा फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 50 से 55 लीटर, बस इतना ही। मेरा फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 500 लीटर। अच्छा मेरी प्राइस है 15 से 18 लाख और मेरी प्राइस है पूरे 50 लाख। तो दोस्तों अगर हम दोनों की लड़ाई हो जाए तो कौन जीतेगा? आप लोग कमेंट में बताएं।